हाय फ्रेंड्स, आज मैं पीडीलाइट कंपनी का फ्राइड मैग्नेट्स लाया हूँ। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो फर्स्ट है वो हमें मिल रहा है हमारा डेमो। तो देखिए दोस्तों, ये डेमो है। अभी अंदर का जो सब है निकालते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें हमको 3 पिक्चर्स मिल रहे हैं और ये देखिए ये सब फ्रेश है। तो चलिए दोस्तों, अभी हम लोग ये बनाते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों ये टोटल सामान रेडी हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।